गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। व्हाट वी हैव स्टार्टेड, व्हिच टॉपिक वी आर स्टडीइंग स्टूडेंट्स? पेल्टन टर्बाइन। पेल्टनविल टर्बाइन। ओके, इन द लास्ट सेशन वी हैव स्टार्टेड विद पेल्टनविल टर्बाइन, विल प्रोसीड फर्दर विद द सेम टॉपिक। सो व्हाट डू यू मीन बाय पेल्टनविल टर्बाइन? व्हिच टाइप ऑफ टर्बाइन इज अ पेल्टनविल टर्बाइन स्टूडेंट्स? Which type of turbine is a Peltonville turbine? Yes, everyone. Impulse. High head impulse, tangential, low speed. An impulsive turbine is a Peltonville turbine is an impulsive turbine with high heads. The turbine is having a tangential flow, having a low specific speed. Correct. Need low discharge of water. Impulsive turbine have more hydraulic efficiency. Is it clear? We have studied this all things in the last sessions. Yes, everyone. So yes, Peltonville turbine is widely accepted, na? Because it is because of high head. No, Peltonville turbine is not widely accepted. Francis turbine is widely accepted because it is having a high, great range value, because it can be used from 45 meter to 120 meter. Though that uska jo head capacity hai, it is broad in range. That's why we are widely used turbine is Francis turbine, not Peltonville turbine. Okay. Okay. Yeah. Because it is having a medium head. Means jahan pe low head hai, wahan pe bhi hum use kar sakte. Jahan pe ekdam high head hai, wahan pe bhi use kar sakte. So that's why medium head is Francis turbines. So we are going adopting universally adopt turbine is Francis turbine. Okay. So this was the thing what we have studied yesterday, that is Peltonville turbine is an impulsive turbine having a high head. The turbine is always installed above the tail race. There is no draft tube used. Water flow in the tangential turbine to the turbine wheel. There is no draft tube used. I have not explained this term, but you should be aware of this term, because when we are going to discuss about draft tube, at that time you will know why I have written this step over here. Okay. No low discharge of water. Impulsive turbine have more hydraulic efficiency. These are the most important parts. These are the most important points of the Peltonville turbine. Is it clear? Yes, everyone. Mohammad Ghaus, are you present? Mohammad Ghaus. Is Ghaus present, students? Nahi na? Let us check. Pawan Thakur, are you present? No. Wasim Sheikh, are you present? Okay. इससे पता चलता है कि दोज हु आर अटेंडिव एंड दोज हु आर नॉट अटेंडिव। ओके एवरीवन, प्रोसीडिंग फर्दर, पेल्टनविल टर्बाइन्स वी हैव वेट वेट सर। ओके, व्हाट हैपेंड अश्वथ? अश्वथ क्या हुआ बेटा? ओके, नो सर, आई एम नॉट देयर। ओके ओके, so Peltonville turbine we have gone through this buckets, runner, ye sare component parts dekhe the hum log ne in the last session, correct? Now this was the velocity triangle which we have discussed in the earlier session. Is it clear? This was the velocity triangle which we have discussed earlier. Yes, shall we proceed with the formulas and design steps? Yes sir. Okay, now we are starting with Peltonville turbine. All the formulas, what all types of formulas are present in the Peltonville turbine, we are going to discuss that. I want everyone to take a fresh notebook and write over there Peltonville turbine, all the formulas. Jitne bhi formulas hai for Peltonville turbine, you have to write that all the formulas over here. Okay, take a fresh pen, write those there.
points to be remembered for Pelton wheel turbine, or you can write the formulae for Pelton wheel turbine, or you can write over there analysis and design of Pelton wheel turbine, or you can write there some important points of Pelton wheel turbine. These all are the terms which can used over there to write the Pelton wheel turbine, all the formulas together. Okay, so whatever you want to write over there, you can write over there. Okay, starting with some of the important points, I am going to discuss about the Pelton wheel turbine. क्या क्या पॉइंट्स है जो जो इंपॉर्टेंट है पेल्टन व्हील टर्बाइन के लिए, वी आर गोइंग टू सी दैट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज द डायग्राम, वेलोसिटी ट्राइंगल ऑफ द पेल्टन व्हील टर्बाइन. सो हाउ डज अ वेलोसिटी ट्राइंगल ऑफ पेल्टन व्हील टर्बाइन लुक्स, विल गो थ्रू दैट. Is it clear? This is the velocity triangle. Starting with the very first formula. Jo jo formula important hai, jo jo points important, we are going to discuss this. Can I say VF1 is always zero? Kya main ye bol sakta hu? In Pelton wheel turbine, VF1 is always zero. Can I say alpha is always zero? Yes, sir. Yes, sir. Can I say theta is equals to zero? V1 is nothing but VW1, or VR1 is equals to VR2. These are the important points you should be aware of Pelton wheel turbine. Yes, everyone? Yes, sir. Yes, sir. Okay, please note down this. Please note down this. Please note down everyone. Is there anyone who is not understanding what I have written over here? Why I have written over here? Is there anyone? The answer. Okay. Next, f of x ka formula kya hota hai, beta? F of x का फॉर्मूला क्या है? रो इनटू एरिया इनटू रिलेटिव वेलोसिटी. रो इनटू वेलोसिटी इनटू रो इनटू क्यू वीडब्ल्यू वन प्लस माइनस वीडब्ल्यू टू प्लस माइनस वीडब्ल्यू टू. मैंने बराबर लिखा बेटा? आश्वत बराबर लिखा है? रिलेटिव वेलोसिटी नहीं है चैट के लिए, नहीं जब बेटा वो रिलेटिव वेलोसिटी किसके लिए, रिएक्शन के लिए. जब मैं बात कर रहा हूँ ये टर्बाइन का ना पेल्टन का, तो वहां पे V1 आएगा, वेलोसिटी ऑफ जेट. ओके, बिकॉज नोजल से जो डिस्चार्ज एक्सर्ट होगा दैट विल बी एरिया ऑफ दिस जेट into velocity of this jet. So A into V1. Okay? Yes, is it clear? Confirmation do, to main aage badhunga. Varna nahi samjha to wapas detail mein baat karunga iske upar. कंफर्मेशन दो स्टूडेंट्स, एक्सप्लेन करो ना कौन से पार्ट पे एक्सप्लेन करूं इसमें से.
ये पूरा इक्वेशन एक्सप्लेन करूं, एफ ऑफ एक्स का स्टैंडर्ड फॉर्मूला बताओ। चलो रो क्यू, बोलो बोलो फास्ट, ठीक है राइट है। यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं है ना एफ ऑफ एक्स के फॉर्मूले में? तो लिसन यार, जो नोजल से एग्जर्ट हो रहा है ना बेटा, वो इसका एरिया, देखो यहाँ पे जो Q को स्प्लिट करूंगा दैट विल बी एरिया इनटू वेलोसिटी। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन? ओके। और मैं जो एरिया की बात करूंगा दैट विल बी एरिया ऑफ द नोजल, पाई बाय 4 इनटू डी स्क्वायर। कोई कंफ्यूजन? ओके। और जो मैं वेलोसिटी की बात करूंगा, करेक्ट, दैट वेलोसिटी विल बी वेलोसिटी ऑफ जेट। कोई कंफ्यूजन? मैं जेट की वेलोसिटी की बात कर रहा हूं। ओके, तो जेट की वेलोसिटी इज वी वन एंड एरिया ऑफ दैट नोजल इज ए, तो आई एम रिप्लेसिंग दिस क्यू टर्म विथ ए इंटू वी वन। क्यों कंफ्यूजन हो रहा है आप लोग को माइंड में इतना? शैल वी प्रोसीड? यस, आगे बढ़ूंगा। ओके, तो पहला फॉर्मूला मैंने लिखा एफ ऑफ एक्स का। नेक्स्ट मेरे को वर्क डन पर सेकेंड का फॉर्मूला बताओ। वर्क डन पर सेकेंड, वर्क डन पर सेकेंड, एफ ऑफ एक्स इंटू यू। कुछ कंफ्यूजन? नो सर। कैन आई राइट लाइक दिस वे, रो इंटू ए इंटू वी वन वी डब्ल्यू वन प्लस वी डब्ल्यू टू इंटू यू, बोल सकता हूं? Yes, sir. Okay. And plus minus आप साथ में लेके ही चलो, because sometimes there is a chances कि बीटा आपका greater भी आ जाए, less than 90 हरदम जरूरी नहीं है, so plus minus साथ में लेके ही चलो। Done with two formulas? Yes, sir. Please note down this formulas. Work done per second is also known as power. Work done per second is also known as power. Barabar students? Yes, sir. Please note down this formulae. Work done per second is also known as power. आगे बढ़ू? Okay, work done per second is also known as power, is also known as output power. आपको पता रहना चाहिए output power, also known as SP, also known as shaft power. इतने सारे नाम है, SP, shaft power, power, वर्क डन पर सेकेंड, आउटपुट पावर। तो ये सारे टर्म का मतलब होता है वर्क डन पर सेकेंड। इज इट क्लियर? यस सर। फोर्थ फॉर्मूले दैट इज वर्क डन पर सेकेंड पर यूनिट वेट। सो कैन यू प्लीज रिपीट आफ्टर वर्क डन पर सेकेंड व्हाट यू हैव टॉट? Work done per second, after I have taught, I have told you that work done per second is also known as power. Okay. Also known as output power, also known as shaft power.
Is it clear? Okay, sir. Yeah. Okay. आगे बढ़ूंगा मैं. Work done per second per weight. May I know the formula? Any one of you? Can you try? क्या फॉर्मूला रहेगा? डायरेक्ट लिखू कि डिराइव करके लिखू? आप जैसा बोलो वैसा करता हूं मैं. डायरेक्ट लिखू डिराइव करके? सर डिराइव करके. ओके. वर्क डन पर सेकेंड, उसका फॉर्मूला क्या है स्टूडेंट्स हमारे पास? रो क्यू, हाँ एवी क्यों डायरेक्ट क्यू लिखो ना, वी डब्ल्यू वन प्लस माइनस वी डब्ल्यू टू इंटू यू. एनी कंफ्यूजन? इधर यू वेट ऑफ वॉटर की बात हो रहा है, बराबर. वेट ऑफ वॉटर को हम बोल देंगे डब्ल्यू इज इक्वल टू गामा बराबर इंटू जी. तो गामा इज रो, सॉरी वेट ऑफ वॉटर की बात हो रहा है, रो जी क्यू. ओके, गामा की बात हो रहा है, वेट ऑफ वॉटर. तो रो जी इज गामा इंटू डिस्चार्ज, तो रो जी क्यू. सो आई एम राइटिंग ओवर हियर रो इंटू जी इंटू क्यू, मीन्स मैं वेट डेंसिटी ऑफ टोटल डिस्चार्ज ऑफ वॉल्यूम ऑफ वॉटर की बात कर रहा हूं. सो माय फॉर्मूला विल बी रो जी क्यू. रो रो कैंसल, क्यू क्यू कैंसल, जो फॉर्मूला बचा फॉर वेट ऑफ वॉटर इज वन बाय जी वी डब्ल्यू वन प्लस या माइनस डिपेंड ऑन द सिचुएशन ऑफ बीटा इंटू यू. इट इज नथिंग बट वेट वर्क डन पर सेकेंड पर यूनिट वेट. Is it clear? बराबर है? Yes, sir. Please note down this formula. Shall I proceed further? कंफर्मेशन दो तो मैं आगे बढ़ूंगा. यस सर. ओके. नेक्स्ट, एफिशिएंसीज ऑफ पेल्टनविल टरबाइन. यू शुड बी अवेयर ऑफ दिस टर्म. सो व्हाट डू यू मीन बाय हाइड्रोलिक एफिशिएंसी? एनी वन ऑफ यू, व्हाट डू यू मीन बाय हाइड्रोलिक एफिशिएंसी? Runner power upon to the runner upon power supplied at inlet. Okay. तो मैं देखो क्या बोलता हूँ, मैं इसको और सिंप्लीफाइड करता हूँ. I am talking about hydraulic efficiency. Eta H is equals to work done per second upon kinetic energy per second. That is inlet power is nothing but kinetic energy per second. Okay. So work done per second is nothing but rho a v1 vw1 plus minus vw2 into u. कोई confusion? मैंने plus minus बोला और लिखा सिर्फ plus क्योंकि मैं एक derive करना, दोनों लिख के confuse नहीं करना चाहता उसके लिए. Is it clear? Upon what is the formula for kinetic energy students? Half mv square. Half m is nothing but mass flow rate students. Yes sir. Because main per second baat kar raha hu,
मास फ्लो रेट को क्या लिखूं स्टूडेंट्स, मे आई नो दैट? डेंसिटी रो इनटू ए इनटू वी, मतलब रो क्यों बोलता हूं मैं इसको, रो इनटू ए इनटू वी लिख दिया, कुछ कंफ्यूजन है आपको? रो नो ना, तो आई एम राइटिंग हियर इंस्टेड ऑफ एम रो इनटू ए इनटू वेलोसिटी ऑफ जेड हाफ, ये एम हो गया, अब क्या बच गया स्टूडेंट्स वी स्क्वायर, कोई कंफ्यूजन? नो सर, नो, नो नॉट एट ऑल, ओके सो तो ये फॉर्मूला हो गया मेरा हाइड्रोलिक एफिशिएंसी का, राइट ये फॉर्मूला हो गया मेरा हाइड्रोलिक एफिशिएंसी का, इसमें भी सिंप्लीफाई करते और कैंसल कैंसल, टू ऊपर शिफ्ट कर देता हूं, सो माय फॉर्मूला विल बी टू टाइम्स वी डब्ल्यू वन प्लस वी डब्ल्यू टू इंटू यू अपॉन वी वन उसका स्क्वायर। कोई है जो कंफ्यूज हो गया सर ये फॉर्मूले को लेके? इज देयर एनीवन हु इज प्रेजेंट ओवर हियर? Is there anyone? Have you understood how I have derived? Sir, explain once again. Which part, beta? Upper part or bottom part? Sir, kinetic energy wala. Kinetic energy, beta. उसके लिए आपको impulse of jet chapter अच्छे से पढ़ के आना चाहिए. Impulse of jet में होता है कि kinetic energy per second को हम लोग क्या करते हैं? Kinetic energy होता है half mv square होता है बेटा, और per second हम m के साथ ले लेते हैं. तो मास पर सेकेंड इज नथिंग बट मास फ्लो रेट, और मास फ्लो रेट का फॉर्मूला होता है मास डेंसिटी इनटू टोटल डिस्चार्ज, और मास डेंसिटी में डिस्चार्ज होता है एरिया इनटू वेलोसिटी। ये सब कुछ हम लोग ने इसके ऊपर पूरा एक घंटा डिस्कस किया है इंपैक्ट ऑफ जेट चैप्टर में। यस एवरीवन, किया है हमने डिस्कस? यस, तो इट इज अ पार्ट ऑफ इंपैक्ट ऑफ जेट। मैं बार बार व्हेनेवर आई वाज स्टार्टिंग दिस चैप्टर मैंने बार बार आपको एक बात बोला था कि If you are not aware of impact of jet chapter, you won't be able to understand whole hydraulics. मैं बार-बार ये बात clear बोलता हूँ। जब तक आपको impact of jet chapter नहीं आएगा, तब तक आपको पूरा hydraulics नहीं आएगा। Because Mumbai University has designed your syllabus in such a manner that कि आपको पूरा syllabus आना compulsory है। बराबर? जब तक आपको previous syllabus नहीं आएगा, you can't proceed for the further syllabus. So mass flow rate कोई नया concept नहीं है जिसके ऊपर detail में बात करना चाहिए। It is a part of your impact of jet. Yes? So impact of jet, mass flow rate का formula है half into m into v, और mass flow rate हो गया उसमें rho a v. Correct? Nehal Pal, आपका lecture join करके कुछ मतलब नहीं है, mic के through join ही नहीं हुए हो. Okay. तो rho a v हो गया mass flow rate. So I have substituted m के जगह पे half m v square के मैंने m के जगह rho a v substitute कर दिया है. Okay? और फिर v1 और v1 कैंसिल करके व्हाट आई हैव गॉट इज हाफ रो ए और v1 स्क्वायर। तो भी हाफ जो डिनोमिनेटर में है, डिनोमिनेटर ऑफ डिनोमिनेटर में ऊपर न्यूमरेटर में शिफ्ट हो जाता है, तो ये फॉर्मूला बन गया हाइड्रोलिक एफिशिएंसी का। इज इट क्लियर सर? प्लीज नोट डाउन दिस फॉर्मूले, हाइड्रोलिक एफिशिएंसी का फॉर्मूला लिख लो, फॉर्मूला नंबर 5। मोहम्मद गौस आया लेक्चर में कि नहीं आया? पवन ठाकुर आया? नहीं आया। Done sir. Okay, so we have done with five formulas. अब hydraulic efficiency की बात हो गई students. तो may I know what will be the next formula? Which type of efficiency we are going to talk? Mechanical. Mechanical efficiency. Okay, तो step number 6. अब मैकेनिकल एफिशिएंसी ले लेते, कोई बात नहीं, मैकेनिकल एफिशिएंसी। हाँ, फॉर्मूला बता दो बेटा। एसपी अपॉन आरपी, एसपी अपॉन आरपी, आरपी रनर पावर बराबर एसपी अपॉन आरपी। ओके, एंड ओवरऑल एफिशिएंसी का फॉर्मूला बता दो आपका, एसपी अपॉन
डब्लू पी ना यस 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 तो डब्लू पी मतलब विल पावर होता है पावर ऑफ वॉटर होता है तो डब्लू पी के जगह आई कैन राइट ओवर दैट रो जी क्यू एच आप ये लिख सकते हो ओके एनी कंफ्यूजन नो वॉट पावर ऑफ वॉटर इज नथिंग बट वेट डेंसिटी इंटू डिस्चार्ज इंटू नेट हेड तो रो जी क्यू एच आप बोल सकते हो डब्ल्यू पी को डन एवरीवन वेट सर ओके कोई तो एक स्टूडेंट था जिसको काइनेटिक एनर्जी में प्रॉब्लम हो रहा था मैं उसके लिए बता देता हूँ बेटा वापस से आप लिख के ले लो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ इनटू एम इनटू वी स्क्वायर बराबर इट इज नॉट पार्ट ऑफ टर्बाइन पेल्टन विल टर्बाइन का पार्ट नहीं है ये यूनिवर्सल फॉर्मूला है और आई एम टॉकिंग अबाउट काइनेटिक एनर्जी पर सेकेंड की बात कर रहा हूँ काइनेटिक एनर्जी पर सेकेंड की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे हो जाएगा रो इंटू ए इंटू वी वन इंटू वी वन स्क्वायर ये यूनिवर्सल फॉर्मूला है फॉर काइनेटिक एनर्जी पर सेकंड आप लिख के ले लो बस उसको बोल रहा हूँ बाकी लोग नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा दोज हु आर रेगुलर नो नीड टू राइट काइनेटिक एनर्जी पर सेकंड का फॉर्मूला तो एफ बाय एस आएगा क्या बोल रहे हो किशन एफ बाय एस आएगा हाफ एफ बाय एस एम बाय एस ओके ठीक है आगे बढ़े yes, okay, किशन ये तो हो गया सारे फॉर्मुलेस दोस विच वी आर रिक्वायर्ड टू सॉल्व द न्यूमेरिकल ऑफ पेल्टनविल टर्बाइन्स बट व्हाट आर द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स विच वी शुड नो तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके अंदर वी वन फॉर्मूला नंबर क्या बोलो इसको स्टूडेंट्स 8 बोलो कि 9 बोलो आप बोलो वैसा बोलता हूँ 8 और 9 9 ओके फॉर्मूला नंबर 9 वेलोसिटी ऑफ जेट इज नथिंग बट सीवी अंडर रूट 2gh सीवी इज कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी इफ सपोज इन योर क्वेश्चन दे हैव मेंशन यू ये फॉर्मूला ऑलरेडी आपने कहीं तो पढ़ा है याद है थ्योरेटिकल वेलोसिटी अंडर रूट 2gh एक होता है एक्चुअली yes, एक होता है थ्योरेटिकल वेलोसिटी तो वेलोसिटी ऑफ जेट थ्योरेटिकली सीवी अंडर रूट 2gh इज इट क्लियर यस सर ओके प्लीज नोट डाउन दिस फार्मूला दिस इज द फार्मूला फॉर वेलोसिटी ऑफ जेट इन व्हाट इज सीवी व्हाट इज सीवी कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी ओके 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 कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी ये कहां पे पढ़ा है आपने लास्ट सेमेस्टर लास्ट सेम में एफएम में एफएम में परफेक्ट और फिर माउथ पीस वहां पे तीन कोएफिशिएंट पढ़े थे आपने कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी करेक्ट उसके ऊपर वो टर्म्स थे तब भी वहां से नेक्स्ट बढ़ू मैं आगे यस वेलोसिटी ऑफ जेट कैन आई राइट एज यू यू इज इक्वल टू स्पीड रेशियो फाइव स्टैंड फॉर स्पीड रेशियो आप इसको एस पी भी बोल एस आर भी बोल सकते हो फाइ को एस आर भी बोल सकते हो अंडर रूट टू जी एच डिपेंड्स ऑन द टाइप ऑफ ऑथर डिपेंड्स इफ आई एम द पेपर सेटर आई विल सब्स्टिट्यूट स्पीड रेशियो एज फाइ इफ सपोज समवन एल्स इज अ पेपर सेटर वो स्पीड रेशियो को एस आर लिखेगा सो डिपेंड्स आपके एग्जामिनर ने आपको सिंबॉल क्या दिया है तो यू शुड बी अवेयर ऑफ बोथ द टर्म्स बोथ द सिंबॉल्स This is nothing but a just a symbol to represent the speed ratio. Is it clear? Yes, sir. Okay. So, velocity of jet, U कैसे आएगा sir? V आना चाहिए ना? Sorry, velocity of vane. Jet नहीं vane. Velocity of jet V1. Velocity of vane बात करो. Okay? This is the formula in terms of speed ratio. ये formula कौन से term में है?
स्पीड रेशियो के टर्म में, अगर आपको क्वेश्चन में स्पीड रेशियो मेंशन है देन यू हैव टू यूज दिस फॉर्मूले. अगेन देयर इज अनदर फॉर्मूला फॉर वेलोसिटी ऑफ वेन इन टर्म्स ऑफ स्पीड, दैट इज पाई डी स्टैंड फॉर डायमीटर ऑफ रनर इन टू एन स्टैंड फॉर नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन ऑफ द रनर अपॉन 60, पाई डी एन बाई 60. दिस इज इन टर्म्स ऑफ RPM. अगर आपको कैपिटल N दिया या रिवॉल्यूशन दिया है तब उस टाइम पे आपको ये फॉर्मूला यूज करना है. एंड द रिवॉल्यूशन शुड बी इन मिनट्स. RPS नहीं होना चाहिए, RPM होना चाहिए, रिवॉल्यूशन पर मिनट. एक्चुअल में कौन सा डिवाइस यूज होता है टू मेजर RPM? एनीवन ऑफ यू? Anyone of you? Nehal, Rajan, Sajit, बता सकते हो कौन सा डिवाइस यूज करते हैं? Those who are from A3 batch. Distance by circumference. नहीं नहीं, मैं फॉर्मूला नहीं पूछ रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कौन सा डिवाइस हमने यूज किया था. A3 batch students. Sir, I think so in car there is a tachometer and speedometer. So tachometer, I think so. But we have real. Have I shown you tachometer A3 batch? Are you present? Yes, sir. Have you seen tachometer? Yes, sir. Last time मैंने वो practical में दिखाया था tachometer. देखा था कि नहीं देखा था? Yes, देखा था sir. Okay. Sir, अभी वो laser वाले के मदद से भी मालूम पड़ता है ना RPM. वो भी बताया था मैंने last session में. Okay. चलो तो ये दो फॉर्मूले हो गए. सो इज माय आंसर करेक्ट टैकोमीटर? या टैकोमीटर इज द आंसर. ओके नाउ अब मैं बात कर रहा हूं ये सीवी का कोएफिशिएंट कितना रहना चाहिए. सपोज अगर आपको क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो सीवी की जो वैल्यू रहेगी दैट विल बी 0.98 to 0.99. ये ऑलरेडी आपको लास्ट सेम में हो चुका है, बस आपको पता रहना चाहिए. सो दीस आर द टर्म्स which are used for analysis of Peltonville turbine. But suppose they are asking to design the Peltonville turbine. So, us time pe, there are more important terms which you should be aware, such as diameter, width, what is its standard diameter, uska standard width kya hota hai, correct? Wo sare formula. Students, main wo formula discuss nahi kar raha hu, jo diagram se hum log bana sakte hai. Jaise, agar suppose you are having VW1, to aap, aur aapke paas U1 hai, तो VR1 is equal to V1 या VW1 minus U1. Should I write dissolved formulas also? No sir. No, not at all required ना. Suppose आपके पास U2 और VW2 नहीं है, but VR2 है, तो आप 10 phi is equal to U2 plus VW2 upon VR2 या फिर 10 beta is equal to VF2 upon VW2 या opposite upon adjacent. ये सब formula में discuss नहीं कर रहा हूँ. Should I discuss dissolved formula also? Do you require? No, not at all, na? Because you should be aware of cos, tan, and sine. Three geometric terms. आपको याद रहना चाहिए cos, tan, और ये cos, sine, और tan. और उसके बाद से opposite upon adjacent या opposite upon hypotenuse. जो भी formula रहेंगे, on the basis of you can derive all the formulas from here. Yes, everyone. मैं वो सारे list नहीं बना के दे रहा हूँ. Should I discuss that all formula also here? Not at all required. I think so. What about you all? अरे यस नो बोलो यार, कुछ तो आगे बढ़ो. नो सर. ओके ओके नाउ दिस आर द सर. व्हाट वाज द सेकंड फॉर्मूला ऑफ यू? रिवॉल्यूशन सर. व्हाट इट इज रिटन? डी इनटू एन, कैपिटल डी इनटू सर. हाउ डू यू डिराइव सर फॉर्मूला फॉर यू? यस बेटा. How do we derive formula for you? अच्छा, how we derive this formula for you? Actually, बेटा ये है ना mathematical formula है. For example, अगर आपको पूछा गया कोई एक normal wheel है आपके पास, करें, और आपको बोला गया कि आप मेरे को बताओ कि इसका speed कितना है ये wheel का, correct? We are asking you. So what you will say? Whatever is the diameter, उसको circumference से pi d हो जाएगा बेटा, correct? Yes, sir.
उसको आप मल्टीप्लाई कर दो कितनी बार वो रिवॉल्व हो रहा है इनटू सेकंड्स, मतलब एक सेकंड्स में कितना हो रहा है, डिवाइड बाय 60 क्यूब, सेकंड्स को आप मिनट कन्वर्ट कर रहे हैं, yes, sir. तो उससे yes, sir. डिराइव किया गया है फॉर्मूला, समझा? yes, sir, yes, sir. Okay. इनटू रिवॉल्यूशन 60 से क्यूब, बिकॉज हम मिनट्स में काम करते हैं तो सेकंड्स को मिनट्स में किया है कन्वर्ट. ओके, पाई डी एन बाय 60. yes, sir. Okay. ये सब चीज है ना, ये पार्ट हाइड्रो का नहीं है ये जो आप बोले, बिकॉज जो जो हाइड्रो का पार्ट आएगा मैं डेफिनेटली वो पूरा डिटेल में बात करूंगा, ये सब बेसिक है. ओके, अब यहां जाके खत्म हुआ अपने एनालिसिस के फॉर्मूले, बट नाउ वी विल स्टार्ट विद द डिजाइन ऑफ द पेल्टन व्हील. व्हाट आर टाइप्स ऑफ फॉर्मूले आर बीइंग यूज्ड फॉर डिजाइन ऑफ पेल्टन व्हील, वो कौन से फॉर्मूले वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट. वेट अ सेकंड, चलो. सो वाइल डिजाइनिंग द पेल्टन व्हील व्हाट ऑल फॉर्मूले शुड बी यू शुड बी अवेयर, उसी का कंटिन्यूएशन पार्ट है, मैं सेपरेट पढ़ा रहा हूं, नो नीड टू राइट फॉर यू टू सेपरेट, आप कंटिन्यू लिख सकते हो, नो इश्यू एट ऑल. सो नेक्स्ट इज जेट रेशियो. सो जेट रेशियो इज नथिंग बट कैपिटल डी अपॉन स्मॉल डी. ओके, what do you mean by capital D? Capital D stands for runner and small d stands for diameter of jet. Runner diameter upon diameter of jet. ये jet ratio का formula है. Next formula is number of bucket. कितने bucket provide करते एक एक runner के ऊपर, जो runner रहता है उसके ऊपर कितने bucket रहेंगे, ऐसा कुछ तो standard रहेगा ना, correct ना? So what is the standard value? So, it is denoted by capital Z, number of bucket को. It is 15 plus diameter of runner, depends on the diameter of runner, into 2 times of jet, dia. Okay? Next is number of jet. How many jets are provided? Have you seen 3 jet turbines yesterday? Yes, sir. तो कितने jet decide कैसे होते हैं? It depends upon टोटल डिस्चार्ज अपॉन डिस्चार्ज थ्रू पर्टिकुलर जेट, उसके हिसाब से पता चलेगा कि कितने जेट्स लगने वाले. टोटल डिस्चार्ज ऑफ वाटर अपॉन डिस्चार्ज फ्रॉम वन सिंगल जेट, सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी डिसाइड नंबर ऑफ जेट. इज इट क्लियर? यस सर. नोट डाउन दिस फॉर्मूले. सो व्हाट इज दैट बिग डी स्टैंड्स फॉर? Diameter of runner. This is capital D. If you want, you can write over there. Capital D stands for diameter of runner. Small d stands for diameter of nozzle. Small q, sir. Small q stands for discharge through jet. Discharge through jet. Single jet. This formula are going to be used only for design, not for analysis. डिजाइन मतलब मेरे को डिस्चार्ज बता दिया रहेगा क्वेश्चन में. नाउ आई हैव टू डिसाइड द डायमीटर ऑफ रनर, आई हैव टू डिसाइड द नंबर ऑफ जेट, आई हैव टू डिसाइड द डायमीटर ऑफ नोजल, ओके, आई हैव टू डिसाइड द विड्थ ऑफ द बकेट, डेप्थ ऑफ द बकेट, ओके. टू मोर फॉर्मूलेस, विड्थ ऑफ द बकेट, डेप्थ ऑफ द बकेट. वो बोले बोल दिया तो अब लिखवा ही देता हूं. विड्थ ऑफ बकेट, I'm talking about width of the bucket. Bucket ka width kitna rahega? So it is always 5 times the diameter of nozzle. And last maine bola depth of the bucket. Jo bucket hota hai students, correct? Uska width aur depth ki baat kar raha hu main. Depth of bucket.
कितना वो हॉलो रहेगा मीन्स अंदर. सो इट इज नथिंग बट 1.2 टाइम्स द डायामीटर ऑफ नोजल. डन विथ ऑल द फॉर्मूले. Yes, sir. Okay. There is one important point you should be aware. Note, if angle of deflection is not mentioned, angle of deflection आपको नहीं दिया question paper में, then always adopt 165 degree. But कब? जब नहीं दिया रहेगा तब. Not given then only. Hardam ne. Note this point. So these are all the formulas of Pelton-Wild turbine. Is it clear to everyone? Yes, sir. Okay. Take 5 minutes and go through all the formulas. If you want to discuss any formula, if you are not understanding any of the formula, then you can ask me. Take 5 minutes. Everyone, please take 5 minutes. Go through all the formulas. If you want to discuss me any of the formula, if you are not getting any of the formula, या आपके पल्ले ही नहीं पड़ रहा कोई formula है ऐसा, then you can ask me, sir, please explain this formula. Sir, beneath that angle of deflection, what you have written, it is not visible. What I have written, student? Anyone else? 165 degree. Okay, thank you. Take 5 minutes, go through all the formulas, revise the formula, whatever you have studied till now about the Pelton wheel, please go through that all things. It is quite mandatory to start the numerical. You should be aware of each and every terms. So what is S stands for? S. Yes, sir. कहाँ पे ऐसे बेटा? S तो मेरे को पता ही नहीं. Formula number 4, sir. Formula number 4. ये बात कर रहे हो क्या यहाँ पे? Width of bucket. ये S नहीं बेटा, phi है. Phi D. Is are you talking about this number? Okay, sir. Yes, sir. हाँ, it is phi. 5D, S नहीं है, 5. अच्छा वो पूछ लिया यार. Please go through all the formulas, whatever we have written till now. Then only we will start the numerical. Take your 5 minutes, 10 minutes, no issue at all.
Yes, everyone. Should we continue? Done, everyone? Rehan, ho gaya beta? Mohammad Rehan. Mohammad Rehan, are you present? Yes, sir. To bolo na jaldi, ho gaya to. Formula number 5 kya likha beta aapne? Haan, sir. Formula number 5 kya likha aapne? फॉर्मूला 5 डेप्थ ऑफ द बकेट नहीं बेटा इज इक्वल टू एनालिसिस की बात कर रहा हूं आई एम टॉकिंग अबाउट एनालिसिस नॉट डिजाइन फॉर्मूला नंबर 5 सर एनालिसिस का नहीं लिखा नहीं ओके बेटा मैं आके लिख दूंगा दिस इज द वे यू आर स्टडीइंग हाइड्रोलिक्स मैं आपको फर्स्ट पीरियड लेक्चर से बोल रहा हूं बेटा बार बार लास्ट वार्निंग है आपके लिए ओके स्टूडेंट्स विल कंटिन्यू विद द न्यूमेरिकल्स टेक अ हेडिंग न्यूमेरिकल्स ऑन पेल्टनविल टर्बाइन टेक अ हेडिंग न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन पेल्टनविल टर्बाइन एवरीवन वसीम आर यू प्रेजेंट आयुष जोशी ओके स्टूडेंट्स टेक एडिंग न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन पेल्टनविल टर्बाइन Note down the very first question. Question likh ke lo. Please note down the question, everyone. Mohammad Rehan, abhi aapko sare steps puchunga main. Each and every step I will be asking you. So be prepared for that. देखो न्यूमेरिकल कैसा डालता है इस बार देखो आप रोल नंबर डालूंगा सबका जहां जहां वैल्यूज है ना 700 लीटर पर सेकेंड आई विल पुट योर रोल नंबर ओवर देयर हेड के जगह रोल नंबर डालूंगा वेलोसिटी के जगह रोल नंबर डालूंगा सब जगह रोल नंबर डाल के सब दूंगा सबको Those who are capable enough, they will be able to solve the numerical. Those who are not, they won't.
done with the question, please make me aware. Have I provided you assignment one, students? Yes, no. No, sir. Okay. No, sir. No? Take a heading assignment one. Take a heading assignment one. Please stop writing. Take a heading assignment one. Wait a second. I'm providing your first assignment. Assignment one. मैं दे रहा हूँ 2 सेकंड दे रहा हूँ मैं क्वेश्चन बैंक देख रहा हूँ एग्जैक्टली कौन से क्वेश्चंस लास्ट टाइम जो आए थे Okay, please note assignment one. Roll number 1 to 10. I am again repeating. Roll number 1 to 10. Roll number 1 to 10. 1, 2, 3, and 4. These 4 questions. Those who are from roll number 1 to 10, they have to write these 4 question answers. Is it clear? Those who are from roll number 1 to 10. Yes, sir. Okay. Roll number 1 to 10. First 4 questions. Okay. Is it clear? पहला असाइनमेंट 4 क्वेश्चन ही डाल रहा हूं, ज्यादा क्वेश्चन भी नहीं डाल रहा. ओके, शुड आई प्रोसीड? यस. ओके, रोल नंबर 11 to 20. रोल नंबर 11 to 20, क्वेश्चन नंबर 1, 2, and 3. 11 to 20, 1, 2, and 3. इज इट क्लियर? Yes, sir. Okay, just take in short. Nothing else you have to do. Roll number 20 to 30. 20 to 30. Question number 4 and 5. 6 uska continuation hai. Wo typing mistake hua tha last time. Yaad hai na? To 4, 5, 6 aap photo le lo, but 2 hi question likhna hai. 4 or 5. ओके, दिस इज 4, 5. ओके, यहां से लेके यहां तक. इज इट क्लियर? एनी कंफ्यूजन? नो सर. टिल हाउ मेनी नंबर यू हैव कंप्लीटेड? 30 to 40. क्वेश्चन नंबर 7 and 8. 30 to 40. Question number 7 and 8. Question number 7 and 8. Okay. Next roll number, kaun sa hai? 41 to 50. 41 to 50. Question number 9 and all the formulas of impact of jet. Question number 9 and all the formulas of impact of jet. Is it clear?
यस सर. नेक्स्ट कौन सा रोल नंबर हुआ बाकी अभी कौन सा बचा? 51 to 60. First two questions and first numerical. 51 to 60, first two question and first numerical. मैं साथ में लिखते जा रहा हूं किसको क्या दे रहा हूं मैं. नेक्स्ट कौन सा रोल नंबर बचा? 61 to 70. क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 4 एंड सेकेंड न्यूमेरिकल. नेक्स्ट कौन सा बचा? 71 to 78. दिस इज द लास्ट रोल नंबर. यस सर. ओके आई एम शेयरिंग यू एन असाइनमेंट क्वेश्चंस, प्लीज वेट. मैं आप लोग को शेयर कर रहा हूं, दो सेकंड देना. ओके दिस इज फॉर लास्ट स्टूडेंट. 71 to 78. सर 61 से 70 के लिए कौन सा न्यूमेरिकल है? थर्ड वाला. थर्ड फोर्थ थियरी एंड सेकंड न्यूमेरिकल सर. ऑल थ्री ना? ऑल थ्री ऑल फोर है सर. ऑल फोर. All four. Last roll number. No partiality at all. सबको equal numerical दिया हूँ. चार सम से ज्यादा किसी को नहीं दिया हूँ. Is it clear? And for this numerical, it won't take more than 1.5 page per numerical. Is it clear? So, what should be the last date, students, to submit these assignments? You only say. Today is 18th of August. क्या दिन दू? After 1 week. Let us provide you 10 days. आपने 7 days बोला, मैं 10 दिन बोल रहा हूँ. 28 end of this month. Okay. Yes. No issue. No issue at all. मतलब 10 दिन के अंदर जिसने भी submit किया उसको out of marks दें. Means अगर आपका sum right रहा तो definitely will get full marks. Is it clear? Any confusion? No, sir. डन. 10 दिन का मैं आपको टाइम दे रहा हूँ. इनफैक्ट आपको 10 या 12-15 दिन का दे रहा हूँ. 18 है. मैं आपको एंड ऑफ दिस मंथ दे रहा हूँ. मीन्स 31st इज द लास्ट डेट. उसके बाद से नहीं दूंगा. 30th या 31st, डिपेंड ऑन द मंथ. दिस इज अगस्त मंथ तो डेफिनेटली 31st है. मीन्स कमिंग वेनसडे नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक. मतलब आपको टोटल 15 दिन दे रहा हूँ. एग्जैक्टली 15 डेज. ऑन 1st of September. उसके बाद जो भी सबमिट किया दैट विल बी अ लेट डेट. इज इट क्लियर? यस सर. यस. ओके थैंक यू एवरीवन. वी विल स्टार्ट विद आवर न्यूमेरिकल. यस एवरीवन डन विद द क्वेश्चन? हैव रिटन देयर क्वेश्चन इन दिस नोटबुक? नो सर. वेट वेट. ओके जावेद राइट जादव लिख के लो. सेकेंड असाइनमेंट स्टूडेंट्स आपको एमसीक्यूज दूंगा, डोंट वरी. उसमें सिर्फ आपको क्या करना रहेगा, गूगल क्लासरूम में सिर्फ एमसीक्यूज मार्क करके सबमिट कर देना रहेगा. नथिंग एल्स. उसमें कुछ लिखना नहीं रहेगा. एंड आपको जितना मार्क्स आ गया एमसीक्यूज में वो आपके मार्क्स रहेंगे. रेंडमली कोई भी स्टूडेंट्स को कुछ भी एमसीक्यूज फ्लोट कर दूंगा. नॉट मोर देन 5. अगर आपके 5 के 5 राइट है 5 मार्क्स दे दूंगा. 2 राइट है 2 मार्क्स दे दूंगा. 0 राइट है 0 मार्क्स दे दूंगा. तो मैं रेंडमली किसी को भी कोई भी एमसीक्यूज फ्लोट कर दूंगा. 100 MCQs डाल दूंगा, randomly सबको float हो जाएंगे. And you have to submit within 1 days or 2 days. That will be your second assignment. Is it clear? It will be totally MCQs. So second assignment will be MCQs, no? Total MCQs, 100% MCQs. Thank you.
If you have done with the question, please make me aware. Done, sir. Done. Shall we discuss the numerical, everyone? Rehan, yes, chalu karu numerical. Mohammad Rehan. Yes, sir. Start karu. Yes, sir. Will you help me with the given part? सबसे पहले क्या करूं? What should be our first step, Mohammad Rehan? So given. Diagram बेटा, given से पहले. अच्छा diagram. कोई बात नहीं, given. आप जैसा बोलो, चलो गिवन, आपने बोल दिया गिवन तो गिवन भी राइट है, नो इश्यू एट ऑल. चलो बेटा स्टार्ट रीडिंग. स्पीड ऑफ 10 मीटर. किसका स्पीड? रॉकेट. क्या लिखूं इधर? व्हाट शुड आई राइट? यू हैव टू से. मैं पूरा लिखूंगा, आप बोलना है बस आपको. बकेट स्पीड 10 मीटर. तो क्या लिखूं? एक्स लिखूं, वाई लिखूं, जेड लिखूं? X. X लिखू. क्यों X से नफरत है? X पसंद है, नफरत है? Why we are writing X? Yes students, what should I write? Savi. You. Those who are saying you, they are correct. 10 meter per second. I'm talking about bucket speed. Yes, Mohammad Rehan, continue. Definitely, at the end of this time, Mohammad Rehan ko mek achha hydraulics engineer bana dunga. Itna guarantee deta ho, beta. Aap nahi padhna chahoge, toh bhi padha dunga main aapko. 10 meter per second with the jet of water flowing of the rate. Kya likhi? Flowing at the rate of 700 liters. What should I write here? ABCD kya likhu? Viva. Yes, अक्षय बोल दो आप. Q आएगा ना सर, डिस्चार्ज आएगा बराबर ना, डिस्चार्ज है ना बेटा, 700 लीटर पर सेकंड. 700 लीटर पर सेकंड, बट बेटा हम कभी लीटर में नहीं रखते हाइड्रोलिक्स के सम्स में. क्या करते हैं बेटा उसको? 700 into 10 to -3 मीटर क्यूब पर सेकंड हो जाएगा, व्हिच इज नथिंग बट 0.7 मीटर क्यूब पर सेकंड. यस कंटिन्यू. मोहम्मद रियान टाइम पास कर रहे स्टूडेंट्स, कोई और अच्छे से पढ़ो, फटाफट क्वेश्चन जल्दी खत्म करना है. प्लीज एनीवन ऑफ यू एल्स. द बकेट डिफ्लेक्ट, द बकेट डिफ्लेक्ट द जेट थ्रू एन एंगल ऑफ 160 डिग्री. ओके, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन दिया हुआ है अपने को क्वेश्चन में. एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन दिया हुआ है क्वेश्चन में 160 डिग्री. ओके, 160 सर हेड भी रहेगा. हेड 30 मीटर दिया है पहले. 30 मीटर दिया, ओके स्किप हो गया ये गलत, कोई बात नहीं. अंडर अ हेड ऑफ 30 मीटर, यहाँ पे हेड बोला है, ग्रॉस हेड नहीं बोला, तो एच जी नहीं है, कैपिटल एच है. आगे यस कंटिन्यू मानसी. कैलकुलेट द पावर गिवन बाय द गिवन बाय वाटर टू द रनर एंड द हाइड्रोलिक एफिशिएंसी ऑफ द टर्बाइन. अज्यूम कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी 0.98. व्हाट शुड आई राइट ओवर हियर? CV = 0. ओके बेटा. Anyone please help me with 2 find. What will be to my 2 find? Power work done per second and the theta H.
work done per second and theta hydraulic efficiency theta h. Okay, eta h. Okay, बराबर लिखा मैंने? Yes sir. Okay, चलो डायग्राम बना लेता हूं. I will use my screen. एक सेकेंड, मैं डायग्राम बना रहा हूं. Okay. You can also write the given and draw the diagram. Please don't wait for me. You can continue. Mohammad Rehan, you can solve the numerical. The power and work done per second will be the same now. Yes, it will be the same. Yes, it will be same. Ye dono same hai. So why have written to find power different and then work done per second different? Because one student has told me, I have not read the question. They both are same. We can write power only. No need to write work done per second. Okay. They both are same. बस मैं इतना कर सकता हूँ बेटा कि work done per second ढूंढ के power ढूंढ सकता हूँ. बताऊंगा कैसे. We'll see in the question. If you are referring Bansal over here, there are too many mistakes in this chapter. So please, aap kabhi bhi confused honge, you can message me. I can help you. What are the various types of mistake present in the Bansal? Bahut sare mistake hai, question ko leke, diagram ko leke. I can help you in that. So don't get confused ki sir, yahan pe aisa hai, wahan pe aisa hai. Wo mistakes hai sare. नॉर्मल मिस्टेक है, कोई बेसिक मिस्टेक है, कोई बहुत बड़ा मिस्टेक नहीं है. यू कैन ऑल्सो रिकॉग्नाइज दिस मिस्टेक इफ यू आर गुड इन टर्बाइन्स चैप्टर. देन बेसिक मिस्टेक्स कर दिया, जैसे अगर आप बंसल रिफर करोगे तो यहाँ पे एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन 160 डिग्री दिया है, बट उन लोग ने बंसल के डायग्राम में 165 डिग्री लिया है. तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, हाउ इट इज पॉसिबल यहाँ पे 160, यहाँ पे 165. बट उन लोग बाय मिस्टेक कर दिया, उन लोग भी ह्यूमन है, बराबर ना. तो दिस आर दी मिस्टेक्स, बेसिक मिस्टेक्स आपको समझ में आ जाना चाहिए. डन एवरीवन विद द डायग्राम? शैल वी कंटिन्यू? यस सर, डन डन. ओके, अब आगे बढ़ेंगे. दे हैव प्रोवाइडेड मी सीवी. इज देयर एनी फॉर्मूला वेयर सीवी इज यूज्ड? एनी वन ऑफ यू? रेहन, ऐसा कोई फॉर्मूला है जहां पे सीवी यूज होता है? बोलो कौन सा फॉर्मूला. Which formula? Velocity of jet. Perfect, Mohammad Rehan. Okay. So first step will be V1. Yes, everyone. Should I continue, Mansi? Ashwat Gupta? Yes, sir. Yes. Yes, V1. Sir. What is the formula for V1, Ashwat? CV. The CV into under root 2. Substitute the value, students. Please help me. Sir, 0.98 into? Yes. Into under root of 2 into 9.81 into 30. Get the answer. Those who are confused with unit, velocity ka unit meter per second. You should be aware of this term. 23.76. साथ में सब निकालते चलता हूँ स्टूडेंट्स. आई हैव गॉट द वैल्यू ऑफ VW1. एम आई हैविंग द वैल्यू ऑफ U1? Yeah, I am having. Yes, sir. Okay, मेरे पास U1 है. So, yes, sir. मेरे को क्या मिल जाएगा, students? Anyone of you? VR1 मिल जाएगा?
Yes, sir. 13.77. 13.77. Please continue with me, everyone. यहाँ तक पहुँचो सब लोग. हो जाने के बाद we'll proceed further. Proceed, sir. Okay, proceed. Students, हमको ढूंढना है f of x. F of x में VW1 और VW2 चाहिए रहता है. Yes, no? Yes, sir. Yes, sir. Perfect. तो मेरे को VW1 और VW2 टारगेट चाहिए मेरा. I have achieved one target, that is VW1. I need my another target, that is VW2. I need this VW2. Yes, everyone? Yes, sir. Okay. एक सेकेंड मैं चेक कर लेता हूँ. एक सेकेंड में वेरीफाई कर लेता हूँ आंसर सारे राइट है ना. आगे बढ़ेंगे शुरू. अच्छा एक पॉइंट इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है विच यू आर नॉट अवेयर, वो मैं आपको बता देता हूँ. अब पेल्टन व्हील हैज अ मीन बकेट ऑफ दिस मच दिया है, जेट ये भी दिया है जो इंपॉर्टेंट है. हाँ ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है. क्या लिखा है यहाँ पे, एनीवन प्लीज रीड दिस. द बकेट्स रिफ्लेक्ट द जेट थ्रू एन एंगल ऑफ 160 डिग्री. ओके. The bucket deflect the jets through an angle of 160 degree. मतलब students, इसका मतलब ये हुआ ना, देखो अभी तक जो भी हम impact of jet के numerical करते थे, उसके अंदर we were keeping angle of deflection of vane रहता था वहाँ पे, याद है? Vane deflection angle. तो उससे हमको beta मिलता था, याद है? We got the value of beta. Beta. But here it is not beta. It is here it will be 5. Yes, here it will be 5 because we are talking about bucket jet deflection. Okay, so yahan pe 5 hoga. So given ke andar aap log likh lo ek aur term, phi is equal to kya likhu main students, 180 minus 160. Kaise mila dekho, alternate angle, ye angle सीधा जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे ये हो जाएगा 5. ओके, इज इट क्लियर? सो हियर इट विल बी कितना होगा, 20 डिग्री. सो यू गॉट द वैल्यू ऑफ 5, राइट है ना अश्वत? यस सर. तो आप 90 डिग्री कौन बोल रहा है सर? 20 डिग्री. अच्छा 20 डिग्री, हाँ राइट है. ओके, आई गॉट द वैल्यू ऑफ 5. So, मेरे पास phi की वैल्यू मिल चुकी है 20 डिग्री. आई एम हैविंग द वैल्यू ऑफ u2. यस एवरीवन? अरे हाँ ना बोलो यार. यस. ओके, आई एम हैविंग द वैल्यू ऑफ vr2. यस सर. ओके, मेरे पास दो ऑप्शन है स्टूडेंट्स. एक तो मैं साइन रूल लगा सकता हूँ, सेकेंड ऑप्शन है राइट एंगल ट्राइंगल से साइन cos phi लगा के भी ढूंढ सकता हूँ. यस नो? थर्ड पार्ट देखो स्टूडेंट्स क्या होगा. अगर मैं ये एंगल लू, ये एंगल और ये साइड और ये साइड लू, आई विल गेट इजिली दी वैल्यू ऑफ VW2 व्हाट आई रिक्वायर. यस एवरीवन? सो मेरा फोर्थ स्टेप विल बी cos phi. एनीवन प्लीज रिपीट, cos phi क्या होगा? Adjacent upon hypotenuse. U2 plus VW2 upon VR2, right? Cos 20 is equal to U2. What is the value of U2? 10. VR2 ki value kitni hai? 13.77. Get the answer of VW2.
2.93 ओके मेरे पास VW2 मिल गया f of x का फॉर्मूला एनी वन ऑफ यू रो इनटू क्यू इनटू ब्रैकेट VW1 प्लस VW2 get the answer of f of x u nahi aayega na last time sir u nahi aayega to work done per second ye ho gaya okay okay sorry sorry to work done per second hi direct lete na chalo na work done per second directly sir it is only work done It is only work done. Yes, sir. We are not dividing it by 1000 now then. Okay. Work done, Rakho. Work done. Work done per second is nothing but power. So power is equal to work done per second. You can write जो भी आपका आंसर आएगा work done को divide by 1000 कर दो. आपको आंसर आ जाएगा kilowatt में. Then you have written that work done per second is nothing but power, and if we divide work done by 1000, then it is called as work done per second. हाँ यहाँ देखो ये वाला बात kilowatt और watt में change करने के time divide करते हैं ना उससे कोई बस वही फर्क है मैं वो discuss करने वाला था अभी मेरा काम ही वही था listen here this is my work done per second ये work done per second है एक मिनट में पूरा clear कर देता हूँ साफ सुथरा बताता हूँ एकदम अच्छे से मैं वही सोच रही कंफ्यूज क्यों हो रहा है ये देखो एक सेकेंड मानसी हाँ आ जाओ देखो मैं एक एक स्टेप सिंगली डिस्टर्ब मतलब ये करूंगा डिस्टर्ब ये डिस्कस करूंगा एक एक स्टेप आपका ओके सबसे पहला f of x का फॉर्मूला क्या है स्टूडेंट्स अपने पास बेसिक फॉर्मूला बोलो चलो रो एल वी और वी डब्ल्यू वन प्लस वी डब्ल्यू टू परफेक्ट वी डब्ल्यू वन प्लस वी डब्ल्यू राइट है यस सर अभी मैं बात कर रहा हूँ वर्क डन पर सेकंड का क्या फॉर्मूला हो जाएगा स्टूडेंट्स f x इनटू यू f x इनटू यू इनटू यू इनटू यू इनटू वी डब्ल्यू वन प्लस वी डब्ल्यू टू इनटू यू परफेक्ट एकदम राइट है स्टूडेंट्स वर्क डन पर सेकेंड का यूनिट क्या रहेगा आपका वर्क डन पर सेकेंड का यूनिट न्यूटन मीटर पर सेकेंड राइट यस सर और यू कैन राइट ओवर देयर व्हाट ये भी लिख सकते हो न्यूटन मीटर पर सेकेंड इज नथिंग बट व्हाट ओवर हियर तो मैं आपको बोल रहा था पावर इज नथिंग बट वर्क डन पर सेकेंड मैं गलत थोड़ा भी नहीं हूं लेकिन आपको मैंने एक फॉर्मूला सिखाया था पावर इज वर्क डन पर सेकेंड डिवाइड बाय 1000 और वो जो आंसर आएगा दैट आंसर विल बी इन टर्म्स ऑफ किलोवाट किलोवाट में समझ में आ रहा है मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ यस सर यस बट प्रीवियसली यू डिडंट टेल दैट अच्छा नो इश्यू एट ऑल तो ये याद रख लो आप लोग न्यूटन मीटर पर सेकेंड या तो वॉट या तो फिर अगर आप उसको डिवाइड बाय 1000 कर दोगे तो आपका आंसर किलोवाट में आ जाएगा प्लीज डू दिस स्टेप्स वर्क डन पर सेकंड का आंसर बता दो एवरीवन मोहम्मद रियान आंसर बताओ वर्क डन पर सेकंड का 1869 00 दिस इज इन टर्म्स ऑफ व्हाट राइट या तो न्यूटन मीटर पर सेकंड यस अब मेरे को किलोवाट के टर्म में बता दो 186.9 हैव यू फिनिश्ड द न्यूमेरिकल
No. No. No, sir. Hydraulic efficiency. Hydraulic efficiency. Sir, last slide book. Okay, Junaid. देख लो. ये लिख लो आप. ये कहाँ लिखोगे? Formula sheet में लिखोगे सब? हाँ मानसी. ये formula sheet में लिख लो आप. Done, sir. Okay. Done, Junaid. Okay. Yes, sir. आगे बढ़ेंगे. Junaid, please say me the formula of hydraulic efficiency of Peltonville turbine. Two VW1 plus VW2 into U upon V1 square. Okay, Junaid. Get the answer. Have you got all the notes of impact of jet? PPT slide, सब कुछ मिल गया आपको? 0.09. Sir, 94.5%. Into 100 कर देना students, तो ये आपका percent आएगा 94.5%. Into 100 कर देना, आपका answer 0 point में मत बताना कभी भी. Efficiency is always in terms of percentage. The previous slide दिखाऊं. Previous slide दिखाऊं मैं. Okay. ये वाला? Yes. Okay. Arya? Arya Pillai. Yes, sir. अच्छा आप पढ़ रहे हो बेटा? Yes, sir. Okay. Wasim Sheikh, are you present? The change for this. Okay, beta. Done everyone with this numerical? Yes. Okay, wait a second. मैं वापस share screen करता हूँ. Please copy this question. Please copy this question. सर पूरा नहीं दिख रहा. पूरा क्वेश्चन नहीं दिख रहा है. आपका स्क्रीन जूम आउट हुआ रहेगा. जूम इन करो. तो सर खाली क्वेश्चन से दिख रहा है. क्वेश्चन क्या दिख रहा है? क्या दिख रहा है रियान? मोहम्मद रियान क्या दिख रहा है अपने को? हाँ सर अभी दिख रहे. ओके खुश. लास्ट टाइम किया मोहम्मद रियान आपने पूरा? यस सर. यस सर. फैन ऑन कर.
Done, students? Done with the question? So 1 minute. Okay. तो क्वेश्चन में लास्ट के यू वन इज इक्वल टू 0.45 ही है ना, और नीचे कुछ है नहीं? और कुछ नहीं है. डन सर, डन. वेट अ सेकंड, वेट अ सेकंड. Ask once. Done, everyone, with the question. Yes. Okay. Jyoti ko phone bin kar diya isme. Okay. अच्छा ज्योति का भी फोन करता है. चलो. Given. Anyone please help me with the given. पहले diagram. Correct ना? Mohammad Rian, diagram, right? Yes, sir. Okay. Diagram kahan chala gaya? Diagram draw karte rehte hain wapas se. Okay. Ye diagram perfect. Is it clear? This will be my phi. This will be my beta. Now, chalo. Please help me with the given part. Ashwat Gupta, फटाफट given बताओ. A Pelton wheel shaft power 11.772 kilowatt. 11 point नहीं बेटा, 11 comma है. Comma है तो? Yes, 11,772 kilowatt. Okay बेटा. Comma ही है ना? H is equal to 380 meter. हाँ, comma है. Okay. Capital H is equal to 380 meter. 380 meter. Yes, beta. आगे. Speed is equal to 750 rpm. क्या लिखूँ speed को? N is equal to 750 rpm. Okay. Overall efficiency को क्या लिखूँ? 86%. Okay. Jet diameter is not to exceed 1/6 of the wheel diameter. Determine the wheel. Jet diameter is not to exceed. Jet diameter is not to exceed 1/6 of the wheel diameter. 1/6 of the wheel diameter. Wheel diameter. Right? Yes, sir. So small d by capital D is equal to 1/6. Jet ratio. Yes. But
बराबर खत्म और कुछ नहीं दिया दिया है ना सर KV1 KU1 अभी KV1 का मतलब क्या होता है CV होता है और KU का मतलब होता है स्पीड और स्पीड रेशियो ओके ये सिंबल मैं बोला ना आपको अलग अलग ऑथर अलग अलग देंगे सिंबल अब यहाँ पे KV1 और KU1 दिया है V stand for CV और KU stand for speed ratio जिसको phi बोला गया है is it clear what does this term KV1 and KU1 means yes हाँ two find बता रहे थे चलो start करो two find sir बड़ा D capital D question mark आगे number of jets required किससे बोलूँ number of jet क्या सिंबल दिया था हमने नंबर ऑफ जेट के लिए नंबर ऑफ जेट ही बोला था ओके जेड तो इसके लिए था ना बकेट के लिए नंबर ऑफ बकेट के लिए जेड था सॉरी सर नंबर ऑफ जेट ही रखते हैं आगे नंबर ऑफ जेट द डायमीटर ऑफ द जेट डायमीटर ऑफ द जेट स्मॉल डी सर एवरीवन क्लियर विद द क्वेश्चन गिवन पार्ट एंड द डायग्राम Yes. Please draw the diagram, everyone, and draw write the given. उसको चिल्ला आवाज कर दे। चलो जाइए। जा मैं भी आपको। सर वो D को वन ले सकते हैं ऐसा? Small D को? हाँ। Ratio के time लेंगे। Small ratio के time लेंगे। मतलब wherever there is small d, I will replace by 1/6 of capital D. बराबर? चलो done everyone with the numerical. I mean the question हो गया सबका लिख के diagram. So one minute diagram. Okay बना लो diagram. Done sir, continue sir, continue. Okay, चलो सबसे पहले I will determine V1 correct yes everyone V1 दोनों लोग सबसे पहले yes sir so V1 का formula बता दो CV into root 2GH next step में U ढूंढ सकता हूँ I am having N बराबर but मेरे पास U है क्या but ये formula तो N मेरे पास ये नहीं है ना दूसरा फॉर्मूला क्या है मेरे पास U का स्पीड रेशियो इनटू पाई रूट 2gh हाँ स्पीड रेशियो मतलब फाई होता है बेटा इनटू अंडर रूट 2gh यहाँ से मेरे को V1 मिल जाएगा यस एवरीवन यस सर यहाँ से मेरे को U मिल जाएगा यस एवरीवन थर्ड स्टेप मेरे पास स्मॉल यू का फॉर्मूला है स्मॉल यू मेरे पास मिल चुका है पाई कैपिटल डी V1 इज 85.05 ओके ओके वेट अ सेकंड यहां से मेरे को यू डी मिल जाएगा यस एवरीवन
फोर स्टेप स्मॉल डी बाय कैपिटल डी कितना है क्वेश्चन में 1/6 बराबर तो यहां से मेरे को स्मॉल डी मिल जाएगा यस एवरीवन यस सर ओके लिसन यार वो होने के बाद कैपिटल स्मॉल क्यू का फॉर्मूला होगा पाई बाय 4 इनटू स्मॉल डी स्क्वायर एंड कैपिटल क्यू का फॉर्मूला होगा पाई बाय 4 इनटू कैपिटल डी स्क्वायर बराबर सो यहां से मेरे को स्मॉल क्यू मिल जाएगा यहां से मेरे को कैपिटल क्यू मिल जाएगा यस एवरीवन यस सर सो मुझको नंबर ऑफ जेट मिल जाएगा नंबर ऑफ जेट का फॉर्मूला है एनी वन ऑफ यू सर क्यू बाय क्यू एल क्यू बाय स्मॉल क्यू सर बड़ा क्यू बाय छोटा क्यू मैंने बराबर तो लिखा तो यहां से मेरे को नंबर ऑफ जेट मिल जाएगा वो हमेशा अप्रोक्स कर लेना नेक्स्ट डिजिट पे ओके ये होने के बाद अभी आपका कुछ बच रहा है क्या नहीं नहीं नहीं, नहीं एक एक सेकंड ये कैपिटल क्यू गलत है एक सेकंड यहां तक कॉपी करो हाँ ये गलत है बाकी सब राइट है प्लीज यहां तक करो सब लोग सॉल्व यस एवरीवन प्लीज सॉल्व टिल हियर बिकॉज़ वो कैपिटल क्यू से आपको डायमीटर का डिस्चार्ज थोड़ी ना मिलेगा बिकॉज वो तो रनर का डायमीटर है ना करेक्ट ना सो इट इज नॉट पॉसिबल टू गेट द डायमीटर ऑफ टोटल डिस्चार्ज सर वो छोटा क्यू में भी v आया ही नहीं पाई बाय 4 इनटू d स्क्वायर लिखा बस सब वो तो एरिया हो गया ना एरिया हो गया वेलोसिटी लिख देते हैं ना कोई बात नहीं इनटू वेलोसिटी ऑफ जेट ना ठीक है सॉल्व करो यहां तक चलो एक एक आंसर बताना स्टार्ट करो आई विल स्टार्ट राइटिंग ओवर हियर 85.05 एक एक लिखो यस 85.05 38.85 यस सर आगे डी 0.98 समथिंग 0.98 समथिंग स्मॉल डी सर 0.98 स्मॉल डी स्मॉल क्यू सो 1 मिनट सॉल्विंग ओके Small q. Zero point 02. Seven minutes. So 1.77. 1.71. 1.77. Okay. Small q तक आ गया. अब इसके आगे का स्टेप देखो आपको ओवरऑल एफिशिएंसी का फॉर्मूला दिया ओवरऑल एफिशिएंसी आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है करेक्ट ना सो इतना तो डेफिनेट है कि ओवरऑल एफिशिएंसी का फॉर्मूला यूज होगा ओवरऑल एफिशिएंसी का फॉर्मूला है एसपी अपॉन डब्ल्यूपी राइट है यस ओवरऑल एफिशिएंसी हो जाएगा एसपी और डब्ल्यूपीपी के जगह आ जाएगा रो जी क्यू एच मानसी यस सर बेटा अगर ये आंसर मेरा के डब्ल्यू में है तो नीचे क्या करूं डिवाइड बाय 1000 करना पड़ेगा yes, क्योंकि के डब्ल्यू में रखना है मेरे को अगर सपोज ऊपर का आंसर डब्ल्यू में रहता वॉट में रहता तो नीचे क्या लिखता डिवाइड बाय 1000 लिखता नहीं लिखता हैव यू अंडरस्टूड व्हाट आई एम सेइंग और यू आर जस्ट सेइंग यस सर नो सर गॉट इट ओके सो आई एम शिफ्टिंग दिस डिनोमिनेटर पार्ट टू द न्यूमरेटर तो ओवरऑल एफिशिएंसी इज इक्वल टू SP into 1000 upon rho GQH. Have you understood this?
1000 और ये 1000 कैंसिल कर रहा हूं मैं. एसपी ओवरऑल एफिशिएंसी है 0.86. एसपी की वैल्यू कितना है स्टूडेंट्स? नहीं पता है. एच व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एच? सर 380. यहां से मेरे को क्या मिल जाएगा? कैपिटल क्यू. हैव यू अंडरस्टूड मैंने वो वाला स्टेप क्यों नहीं किया? पाई बाई 4 इंटू कैपिटल डी स्क्वायर इंटू वी, क्योंकि वो डायामीटर का रनर है, उसमें से पानी नहीं निकल रहा है भाई. इज योर डाउट क्लियर? जेट नोजल में से पानी निकल रहा है, डायामीटर रनर में से नहीं निकलेगा. ओके लास्ट स्टेप, लास्ट स्टेप 3.67. लास्ट स्टेप नंबर ऑफ जेट कैपिटल क्यू बाय स्मॉल क्यू. लास्ट स्टेप नंबर ऑफ जेट कैपिटल क्यू बाय स्मॉल क्यू. सो दिस विल बी माय स्टेप नंबर 6. ये पूरा स्टेप नंबर 6 था. अब लास्ट स्टेप आ जाऊंगा स्टेप नंबर 7. नंबर ऑफ जेट कैपिटल क्यू बाय स्मॉल क्यू. क्या आंसर आ रहा है? तो approximately 2 jets. जीरो में चला गया ना 2.0, तो 2 jet. अगर 2.1 रहता तो 3 jet, 2.2 रहता तो 3 jet. Is it clear? Yes sir. Okay. Done everyone. Can you explain once again what which you part? Said? This green part. No, sir. Okay. It's actually, you had written with green, na? Acha. Green nahi, beta blue hai wo. Jo bhi hai, but wo bahut light hai na iske liye. Acha. Should I repeat that? Matlab wo wapas se likh do, uske overlap karke. मैं जानबूझ के इसलिए लिखा ताकि वो क्लियर रहे. दिख रहा अभी? हाँ सर. यस ओके. एक ही स्टेप मैंने लिखा, ज्यादा नहीं. वो भी इसलिए कि थोड़ा अलग लगे, मतलब इट इज डिफरेंट स्टेप ना. अगर ब्लैक कलर से लिखता तो क्या ओवरलैप हो जाता इसके अंदर ही. ठीक है, नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स मैं ये कलर नहीं यूज करूंगा. सो ये अपना पेल्टनविल टर्बाइन के न्यूमेरिकल से स्टूडेंट्स, और थोड़े सम्स करेंगे, देन विल फिनिश विद पेल्टनविल, देन विल स्टार्ट विद न्यू टर्बाइन्स. इज इट क्लियर? यस सर. ओके, सो दिस आर द बेसिक, बोलो चाहे एडवांस बोलो, ऐसे ही टाइप के न्यूमेरिकल्स आते पूरे पेल्टनविल में. इससे ज्यादा टफ नहीं आते, इससे ज्यादा इजी नहीं आते. ओके, सो नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड एक दो न्यूमेरिकल और करेंगे, देन वी विल स्टार्ट विद न्यू टर्बाइन, दैट इज रिएक्शन टर्बाइन. रिएक्शन के अंदर वी विल गो थ्रू टेंजेंशियल, एक्सियल, पेल्टन, कपलन, ये सब रिएक्शन के पार्ट्स हैं. ओके ओके, थैंक यू एवरीवन. दोज़ हु हैव नॉट पुट देयर अटेंडेंस, प्लीज पुट योर अटेंडेंस. डू एनीवन रिक्वायर शेयर स्क्रीन? किसी को चाहिए शेयर स्क्रीन? नो सर. ओके, एवरीवन पुट द अटेंडेंस, देन लीव द मीटिंग. सर जो फर्स्ट असाइनमेंट है वो 28 डेज के अंदर देना है. 15 दिन के अंदर करना है. 28 15 दिन के अंदर करना बेटा, एंड ऑफ दिस मंथ. सिंपल. ओके ओके, मैं 28 तारीख बोल रहा था, बट बाय द एंड ऑफ दिस मंथ. जितना सर आप दूसरा कलर यूज कर सकते हो पूरे, हाँ कर सकते हो. थोड़ा सा इन्फॉर्म यानी कर दिया करो तो मैं कैसा उस टाइम के लिए थोड़ा फोकस होगा. हाँ भाई आप उधर लिख रहे हो करके. ओके नो इश्यू एट ऑल. अभी कोई पार्ट में डिफिकल्टी हो रहा है बोलो, मैं वो वापस रिपीट कर देता हूँ. नहीं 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 सर, बाकी तो आपने सब ब्लैक से लिखा. सिर्फ वो मुझे, अब मैंने उस टाइम पे अपना लिखते बैठा था तो मैंने ध्यान नहीं दिया कि आप लिख रहे कहाँ. तो वो मुझे फर्स्ट ग्लिम्स में मुझे दिखा ही नहीं वो कि
रेड कलर जब कम लिखते हो तो मत यूज कीजिए, जब ज्यादा रहेगा तो चल जाएगा, यानी कम इन सेंस वन और टू वर्ड्स या लेटर्स है तो नहीं, वरना बेसिकली रेड भी मुझे दिखता नहीं है जल्दी. ओके डन. व्हिच कलर यू आर कंफर्टेबल? मोस्टली ब्लैक और एल्स डार्क ब्लू, डार्किश ब्लू. डन. बिकॉज़ अगर सपोज आई वांट टू अंडरलाइन समथिंग आई कैन यूज द डार्क ब्लू कलर. या ओके नो इशू एट ऑल. नो इशू, मेरे को पता नहीं था, फर्स्ट टाइम इट वाज मेरा. हां बोलो बेटा. सर हां बोलो. सर वो टर्म टेस्ट आएगा अभी कभी? टर्म टेस्ट कभी है, नोटिस आएगा तो बताते हैं, बिकॉज आई एम ऑल्सो नॉट अवेयर कभी टर्म टेस्ट. ओके टर्म टेस्ट का मैं आज पूछ लेता हूँ एचओडी सर से. इफ ही इज इन्फॉर्मिंग मी आई विल इन्फॉर्म यू. एनी मोर क्वेरी? नो सर. सो आई कैन लीव देन? या दोज हु आर डन विद द राइटिंग